अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सैमसंग A03 कोर है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। मीडिया इसके ऊपर वर्क नहीं कर रहा है। इसमें साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। साउंड का इशू आ रहा है। इसको साउंड का इशू आ रहा है तो इसका वॉल्यूम बिल्कुल डिसेबल हुआ हुआ है, म्यूट हुआ हुआ है। वॉल्यूम अप भी वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि म्यूट का ऑप्शन शो हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये वॉल्यूम अप नहीं हो रहा है। और मीडिया का ऑप्शन देख सकते हैं कि ये डिसेबल है, तो ये ओपन ही नहीं हो रहा है। साउंड बिल्कुल, ना रिंगिंग की आवाज़ आ रही है, ना मीडिया की आवाज़ आ रही है, कुछ भी नहीं आ रहा है। ये ऑप्शन डिसेबल है तो इसमें साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसको हम मिक्स प्लेयर में भी चलाते हैं तो मिक्स प्लेयर में भी वॉल्यूम अप हो जाता है, लेकिन उसमें वॉइस नहीं आती है। मिक्स प्लेयर में भी आप वॉल्यूम देख सकते हैं, आप वॉल्यूम अप हो रहा है। कंट्रास्ट भी ऊपर, ये वॉल्यूम भी 15 पे जा रहा है, लेकिन ये साउंड नहीं आ रहा है। ये सिस्टम से ही आई थिंक ये डिसेबल हो चुका है, ना ये वॉल्यूम बटन वर्क कर रहा है इसका। वैसे इसका हार्डवेयर ओके है, वॉल्यूम बटन बिल्कुल ओके है। ये सिस्टम मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये मॉडल कौन सा है? सैमसंग A03 कोर मॉडल है इसका। सैमसंग A03 कोर मॉडल है इसका। साउंड नहीं आ रहा है बिल्कुल। वॉल्यूम ओके है लेकिन ये वर्क नहीं कर रहा है, साउंड डाउन नहीं कर रहा है। तो जस्ट हम इसको हार्ड रीसेट मारते हैं। हार्ड रीसेट मारने के बाद दोबारा हम चेक करेंगे हमारा मोबाइल ओके हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि सेटिंग में सारी कर चुका था, रीसेट छोटा भी मार चुका था, उसके बावजूद भी नहीं हुआ है। तो मैं इसको हार्ड रीसेट से मारता हूँ। हार्ड रीसेट मारने के बाद मैं मोबाइल को मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद अभी मैं इसको चेक कर रहा हूँ। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि कहाँ से ये मतलब अभी ओपन हुआ है कि नहीं हुआ है। पहले मैं इसकी रिंगिंग चेक कर रहा हूँ। रिंगिंग की आवाज़ अब आने लग चुकी है, रिंगिंग ओके हो चुकी है। अभी दोबारा मीडिया देख सकते हैं आप, वॉल्यूम ये भी वर्क कर रहा है। तो अभी हम इसकी मीडिया की आवाज़ सुनेंगे। वॉल्यूम देख सकते हैं, वॉल्यूम इसका बिल्कुल वर्क कर रहा है। पहले वर्क नहीं कर रहा था, यहाँ पर डिसेबल का ऑप्शन था जिसकी वजह से साउंड नहीं आ रहा था। मीडिया में भी नहीं आ रहा था और वॉइस बिल्कुल भी नहीं आ रही थी, ना सॉन्ग की आ रही थी, ना बेल की आ रही थी, ना किसी और चीज़ की आ रही थी। अभी मीडिया का मैं वॉल्यूम आपको चेक कराता हूँ कि मीडिया में जो ऑप्शन डिसेबल था वो ऑन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो ये सेटिंग में इसकी चेक कर रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कि दूसरी साइड से तो वॉल्यूम वर्क कर रहा है। अभी इसकी मीडिया चेक करेंगे ये मीडिया में हुआ है कि नहीं हुआ है। वॉल्यूम पे जाके मैं इसका चेक करूँगा। वॉल्यूम में जाने के लिए बाद में चेक करूँगा। ये देख सकते हैं कि ये मीडिया का ऑप्शन जो है ना अभी ये ओपन हो चुका है। पहले तो ये बिल्कुल बंद था, डिसेबल था, ये अभी अनेबल हो गया। थैंक यू फॉर वाचिंग। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।